एक बड़े जहाज में एक नहीं बल्कि हजारों कंटेनर एक के ऊपर एक रखे जाते हैं, लेकिन फिर भी ये कंटेनर आपस में कैसे जुड़े रहते हैं और समुद्र की तूफानी लहरों से भी क्यों नहीं गिरते। और तो और गलती से कोई कंटेनर गिर भी जाए तो इसका खर्चा किसे उठाना पड़ता है, चलिए जानते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर शिप MSC टेसा है। इन जहाजों में 5000 कंटेनर से लेकर 23000 कंटेनर तक रखे जा सकते हैं। पहले के टाइम पर 5 से 6 बॉक्स को एक के ऊपर एक रखने की इजाजत थी, लेकिन अब के जहाजों में 10 से 12 बक्सों को एक के ऊपर एक रखा जाता है। आखिर अब इतनी छूट क्यों दी गई है? तो दोस्तों अब इन कंटेनर को ट्विस्ट लॉक करके आपस में जोड़ दिया जाता है, जिससे अपनी जगह पर स्थिर रहते हैं। अगर फिर भी कोई बॉक्स समुद्र में गिर जाता है तो इसका नुकसान जहाज भेजने वाली कंपनी को उठाना पड़ता है। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब करें।